हेलो फ्रेंड्स, अगर आपकी गाड़ी के पीछे से आवाज़ आ रही है और आपके पीछे के जो शॉकर हैं वो जंप प्रॉपर नहीं ले पा रहे हैं, पुराने हो गए हैं। ये i10 गाड़ी है, 2011 मॉडल, 12 साल पुरानी। इन्होंने शॉकर कभी चेंज नहीं कराए। ये देखिए इस गाड़ी के साथ फिर क्या हुआ कि शॉकर का जंप पूरा ख़त्म हो गया था, वो वीक हो गए थे, तो पूरा लोड स्प्रिंग पे आने लगा और स्प्रिंग टूट गई और ये गाड़ी फिर पूरे पीछे से दब गई थी गाड़ी, और ये स्प्रिंग भी एकदम टेढ़ी हो गई थी। तो जब भी आपका टाइम आता है सस्पेंसन का, पीछे वाले का, शॉकर वगैरह का, तो आप कर लें, वरना इस टाइप के ज़्यादा नुकसान हो जाते हैं। अब इनको शॉकर भी चेंज कराना पड़ा प्लस स्प्रिंग भी चेंज करानी पड़ी। तो इस चीज़ से बचने के लिए जो पर्टिकुलर टाइम होता है लाइफ पीरियड पार्ट का, वो ज़रूर चेंज कराएं और इन एक्स्ट्रा खर्चों से बचें।